एक घने जंगल में एक नन्ही सी चिड़िया और एक तेज खरगोश रहते थे। खरगोश को अपनी रफ्तार पर बहुत घमंड था, जबकि चिड़िया मेहनती और समझदार थी। एक दिन अचानक तेज तूफान आया। बारिश का पानी खरगोश के बिल में भरने लगा और वह डर गया। चिड़िया ने तुरंत उड़कर सूखी टहनियाँ और पत्ते इकट्ठा किए और खरगोश के बिल के सामने जमा कर दिए, जिससे पानी रुक गया। कुछ ही देर में खतरा टल गया। खरगोश को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने घमंड छोड़कर चिड़िया को धन्यवाद कहा। उस दिन से दोनों अच्छे दोस्त बन गए और मिलकर हर मुश्किल का सामना करने लगे।